बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 18 उम्र से कम लोग असलहे का शौक़ ना रखें, लाइसेंस का होना ज़रूरी है। आते हैं अपनी टॉपिक की तरफ। ये एक पिस्टल लेके आया हूँ जो कि FX-S9 के नाम से मशहूर है। बहुत ही रिलायबल, स्मूथ और ड्यूरेबल पिस्टल है। पॉलीमर फ्रेम में आता है। अपर स्लाइड इसका स्टेनलेस स्टील का होता है। इस पिस्टल के साथ अपना होस्टर होता है और ये 17 राउंड्स कैपेसिटी मैगज़ीन वाली पिस्टल होती है। दूसरी बात ये है कि ये पिस्टल बहुत सिंपली आम तरीके से खुलता है। इस पे ब्रांड का नाम भी लिखा हुआ है, स्लाइड पे ये रुकता है। इसके साथ इसका स्ट्राइकर पिस्टल है, लेकिन ये इसका अपना लॉक सिस्टम भी है। इसमें हैमरलेस पिस्टल है, ब्रांड का नाम इस पे ज़ाहिर है लिखा हुआ है। दूसरी, जब ये गोली जब चेंबर करते हैं तो यहाँ इंडिकेट होता है और पीछे की तरफ भी इसकी इंडिकेशन होती है, इंडिकेटर इसमें मौजूद है कि गोली इसमें मौजूद है। दूसरी, इसके साथ अपना लोडर भी होता है जो गोली लोड करता है आसानी से। बाकी 3 किस्म के ब्रश आते हैं, सॉफ्ट ब्रश, स्पंज वाला ब्रश और हार्ड ब्रश। इसके अलावा इसके साथ अपना होस्टर भी होता है जो गाड़ी में कैरी कर सकते हैं आप। ये अब इसके साथ ग्रिप्स है और बहुत ही अच्छी क्वालिटी की मटेरियल से बनी हुई होती है ये पिस्टल। अच्छा, इस पिस्टल के बारे में ये मैंने सुना है कि ये पिस्टल हर किस्म की गोलियां चला सकती है, हर किस्म की गोलियां आप इस पे फायर कर सकते हैं। और दूसरी बात, ये अगर आप करीब से भी देख लें तो इस पिस्टल के अंदर जो बैरल है, तो इसके अंदर जो ग्रूव्स बनाई हुई है वो बहुत ही सॉफ्ट बनाई हुई है। मतलब इसके ख़राब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हैं। ग्रूव्स बड़ी रिलायबल है और स्मूथ तरीके से बनाई हुई है। तो मैं ख़ुद रेकमेंड करता हूँ इस पिस्टल को कि ये पहले बहुत महंगी थी, अब रेट भी कम मिल रहा है। तो जिस बंदे के पास लाइसेंस हो, वैलिड लाइसेंस, आप उस पर ले सकते हैं और आप लाइसेंस पे चढ़ा सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा और हवाई फायरिंग से इज्तनाब करें, क्योंकि ये हमारे माशरे के लिए बिल्कुल ही नासूर है। अपनी हिफाजत के लिए ये पिस्टल आप ज़रूर रखें। कम बजट में है और अच्छी पिस्टल है, FX-S9। मतलब जो लोग ग्लाक का शौक़ करते हैं तो ये उनके लिए भी अच्छा है, क्योंकि जो लोग ग्लाक अफोर्ड नहीं कर सकते तो ये मतलब उसके लिए बहुत अच्छी ऑप्शन है पॉलीमर फ्लेम में। और वेट भी इसका इतना नहीं है। और दूसरी बात, कंसील कैरी के लिए बहुत अच्छी पिस्टल है। आप आसानी से कंसील कर सकते